सिंहासन पर श्रीराम की पादुका की स्थापना करके भरत नंदीग्राम में पर्णकुटी बनवा वहां इस प्रकार अनासक्त भाव से निवास करने लगे हैं, जिस प्रकार चंपा के उद्यान में भ्रमर अनासक्त रहता है। उनका शरीर दिनों दिन दुबला होता जा रहा है, किंतु मुखमंडल की कांति पूर्ववत बनी हुई है। शरद ऋतु में जल घटता है, किंतु बेंत विकसित होते हैं और कमल खिल जाते हैं। शम, दम, संयम और उपवास रूपी नक्षत्रों से भरत जी के हृदय का आकाश आलोकित है। उनकी निष्ठा और विश्वास ध्रुव तारे की भांति अटल हैं। 14 वर्ष की अवधि पूर्णिमा के समान है। श्री राम की स्मृति आकाश गंगा जैसी निर्दोष और प्रकाशमान है। भरत नित्य प्रति श्री राम की पादुका का पूजन करके उन्हीं से आज्ञा मांगकर राजकाज करते हैं। उनका परम पवित्र आचरण, व्रत और संयम देखकर साधु संत भी सकुचा जाते हैं। अयोध्या कांड के समापन प्रसंग में गोस्वामी तुलसीदास ने इन शब्दों में अपने उद्गार व्यक्त किए हैं। श्री राम के प्रेम रूपी अमृत से परिपूर्ण भरत का जन्म यदि न होता तो मुनियों के लिए भी दुष्प्राप्य, यज्ञ, नियम, शम, दम आदि कठिन व्रतों का आचरण कौन करता। राम प्रेम भाजन भरत बड़े नहीं करतु कहूं ससराहियत एक विवेक विभूति। देह दिन हो दिन दूबरी होई तेजु बलु मुख छबि सोई नितन राम प्रेम बनु पीना बढ़त धर्म दलु मनु न मलीना जिमि चलु निघटत शरद प्रकाशे बिलसत बेतस बनज विकासे समदम संयम नियम उपासा नखत भरत ही विमल कासा। ध्रुव विश्वासु अवधिरा काशी स्वामी सुरति सुरबीथि विकासी राम प्रेम विदु अचल अदोखा सहित समाज सोहनित चोखा। भरतर हनि समुझन कर तूती भगति विरति गुण विमल विभूति बरन तकल सुख बिसकुचाही से सकने सगिरागमुनाही। नित पूजत प्रभु पावरी प्रीति न हृदय समाति मागी मागी आय सुकरत राज काज बहु भांति। पुलक गात ही सियर गुबीर
यह नाम जप लो जननी रूप, लखन राम सिय कानन बसही, भरतु भवन बसी तपतनु कसही, तो दिसि समुझि कहत सबु लोहु, सब विधि भरत सराहन जो, सुनि ब्रत नेम साधु सकु चाही, देखि दशा मुनि राजल जाही। परम पुनीत भरत आचरनु, मधुर मंजुमुद मंगल करनु, हरन कठिन कलि कलुष कलेसु, महामोहनि शीतलन दिनेसु। पाप कुंज कुंजर मृग राजु, समन सकल संताप समाजु, जनरंजन भंजन भव भारु, राम स्नेह सुधा कर सारु। राम प्रेम पीयूष पूरन, होत जन मुन भरत को, मुनि मन गम जम नियम समदम, विषम व्रत आचरत को, दुख दाह दारिद दंभ दूषण, सुजस मिस अपहरत को, कलिकाल तुलसी से सठनी हठि राम सनमुख करत को। भरत चरित करि नेमु तुलसी जो सादर सुनहि, सिय राम पद पेमु अवसि होइ भवर सबिरति।